सो वेलकम बैक माय वीडियो। चैनल पे नहीं तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन नोटिफिकेशन को कर दो ऑल, ताकि हमारे चैनल का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो आज हमारी वीडियो है 2x2 क्यूब सॉल्व की ट्रिक में, और वो भी 1 सेकंड में। सो स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। तो देखो, पहले ये वीडियो स्क्रिप्टेड थी, 1 सेकंड में किसी से सॉल्व नहीं हो सकता। तो पहले मैंने इसको देखिए, इस क्यूब को पहले हमने कैसे किया, इसको पहले स्क्रिप्टेड किया। देखिए, पहले ऐसे ये हो गया। फिर मैंने ऐसे इसको वापस 1 सेकंड में पीछे लेके, हमें ऐसे पीछे ऐसे लेके यहाँ से फेंक देना है, और फिर हमारे हाथ में आ जाएगी ये। ऐसे करके ये पूरा ट्यूटोरियल था। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग इस वीडियो को देख सकें।